A very good morning to all the students of class 9th. Children, today we are starting our lesson number 6, that is agriculture in India. Children, you all know very well that India is an agricultural country. Okay? Agricultural is an age-old economic activity in our country. Okay? यानी agricultural हमारी economy agriculture पे ही depend करती थी. Right? So children, इकोनॉमिक एक्टिविटीज़ तीन होते हैं, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी, इंडस्ट्रियल एक्टिविटी एंड सर्विस एक्टिविटी. सो इंडिया इज़ एन एग्रीकल्चरल कंट्री. इन दिस चैप्टर वी आर गोइंग टू डिस्कस अबाउट द टाइप्स ऑफ फार्मिंग इन अवर कंट्री. राइट? सो चिल्ड्रेन, डिपेंडिंग अपॉन द कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फिजिकल एनवायरनमेंट, टेक्नोलॉजिकल नाउ-हाउ एंड सोशियो कल्चरल प्रैक्टिस, ओके, एट प्रेजेंट द फार्मिंग सिस्टम हैज़ टोटली चेंज. There are two kinds of farming, that is subsistence farming. This type of farming is alone in two forms, that is subsistence farming is a type of farming which is divided into two types, that is subsistence, simple subsistence farming and intensive subsistence farming. Now we have to discuss in detail about this. Learn the spellings well. Subsistence farming, this type of farming is divided into two, that is simple subsistence farming and intensive subsistence farming. Understood? Now, so you all know India is an agricultural country, and agriculture is depend upon the monsoon, that is rainfall. Okay bachcho, hamare desh mein हमारी एग्रीकल्चरल एक्टिविटी डिपेंड करती है रेनफॉल पर. अगर मानसून फेल, एवरीथिंग फेल. ओके? अगर हमारे पास बारिश नहीं आती है तो हमारे फार्मर्स को इरिगेशन फैसिलिटीज़ नहीं मिलती है. ओके? और इरिगेशन फैसिलिटीज़ नहीं मिलने की वजह से हमारी एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी प्रोडक्टिव नहीं होती, यानी उसमें ज़्यादा फ़ायदा नहीं होता, नुकसान आ जाता. बच्चों, हमारे पास बारिश नहीं आती ऐसा भी नहीं है, कभी मॉनसून फेल होता है तो कभी फ्लड साइक्लोन्स भी आ जाते हैं, जिससे भी हमारे एग्रीकल्चरल फार्मर्स को बहुत नुकसान होता है. नाउ चिल्ड्रेन, डू यू नो एग्रीकल्चर, वी हैव सो मेनी काइंड्स ऑफ एग्रीकल्चरल एक्टिविटीज़ अपार्ट फ्रॉम एग्रीकल्चर. वॉट वी डू, सेरिकल्चर. Right? What is sericulture? Do you know what is horticulture, viticulture? Okay, physiculture. All this we are going to discuss in detail. Okay, agricultural activity. आप जानते हो agricultural activity is depend upon what, children? Right? That is the plantation of tree and all. Horticulture क्या होता है, sericulture क्या होता है, that also we have to discuss. Horticulture बच्चों, India is one of the leading producer of fruits and vegetables in the world. Okay, now can you see this agriculture? Agriculture is related to what, children? Agriculture is related to the field activities. Okay, where we are producing the food. Okay, now sericulture is related to silkworm. You can see there, sericulture is related breeding to of silk. Now next is related to fish farming, breeding of fish. Okay children, next is related to the cultivation of fruits and vegetable, is called as horticulture. Now children, in farming system, what are the important aspects what we have to use? The important inputs are seeds, fertilizers, machinery and labor. All these are the input. और इससे output क्या मिलता है आपको बच्चों? Crop मिलता है, wool मिलता है, dairy farm and poultry etc. we are getting from the farming system, right? So input and output is very important. Agriculture is nothing but the farming activity where we are obtaining the goods from nature. Okay, यहाँ पर जानवर से लेकर agricultural activity, ये सारे चीज़ें nature से related होते हैं. Okay, so the things which we are getting from the nature is called as primary sector. Okay, now children,
To produce anything, the first and the foremost question the farmer has, what to produce, what I shall produce to make good profit. Okay, यहाँ पर इसको physical factor की भी ज़रूरत पड़ती है, natural factor की भी ज़रूरत पड़ती है. Natural factor में क्या आता है, अच्छा soil चाहिए, rainfall चाहिए, okay, सारे nature से ज़्यादा benefits चाहिए. और physical factors जैसा है, labor की ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है, loan, they will get loan from the bank, they need mechanism also. Okay, so everything depend farmer and they need market also to sell the product. Okay children, एक farmer को अच्छा गोडाउन चाहिए, अच्छी मार्केट चाहिए goods को सेल करने के लिए. Okay, they want to sell the goods at the profit basis. What to produce, where to produce, for whom to produce, like these are the questions in the mind of the farmer. Okay, you have understood. Now what is the primitive subsistence farming? Children, simple subsistence farming is also called as the old primitive method. Here agriculture is practiced on small patches of land with the help of primitive tools like hoe, hai na bachcho, like digging sticks, with the help of the family members or the community labor. Okay, they always depend upon the monsoon. ओके, नेचर पे ही डिपेंड होते हैं, एनवायरमेंटल कंडीशन पे ही काम करते हैं. थोड़ा आप पुडू काइंड ऑफ कल्टीवेशन सिक्स्थ में पढ़े थे ना बच्चों, विच इज़ आल्सो कॉल्ड एज शिफ्टिंग टाइप ऑफ कल्टीवेशन. थोड़े से एरिया पे काम करते हैं और वो रीजन को फिर से क्लियर कर देते हैं और फिर दूसरा कल्टिवेशन करते. ओके, इट इज़ कॉल्ड एज सिंपल सबसिस्टेंस फार्मिंग और प्रिमिटिव सबसिस्टेंस फार्मिंग. दूसरा सब फार्मिंग है आपका इंटेंसिव सबसिस्टेंस फार्मिंग. बच्चों नाउडेज यू ऑल नो वेरी वेल अबाउट द ऑर्गेनिक फार्मिंग एंड इनऑर्गेनिक फार्मिंग, राइट? सो बच्चों, जो चीज़ हम नेचर पे डिपेंड होते हैं वो ऑर्गेनिक है, और जो चीज़ हम केमिकल फर्टिलाइजर्स इस्तेमाल करते हैं उसे बोलते हैं इंटेंसिव सब्सिस्टिंग फार्मिंग. दिस टाइप ऑफ फार्मिंग एज प्रैक्टिस्ड इन एरिया ऑफ हाई पॉपुलेशन चिल्ड्रेन. हियर इट इज़ लेबर इंटेंसिव फार्मिंग वेयर हाई डोजेस ऑफ बायोकेमिकल इनपुट्स एंड इरीगेशन आर यूज टू ऑब्टेन हायर प्रोडक्शन. सिंपल सब्सिस्टेंस फार्मिंग कुदरत पे था, नेचर पे था, बट हियर इन इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग वॉट दे आर यूजिंग मोर बायोकेमिकल इनपुट एंड इरीगेशन. अंडरस्टूड चिल्ड्रेन? नाउ तो हम पढ़े सब्सिस्टेंस फार्मिंग विच इज़ डिवाइडेड इनटू सिंपल एज वेल एज इंटेंसिव सब्सिस्टेंस फार्मिंग. आ गया बच्चों समझ में? ये छोटे छोटे डेफिनेशंस को बुक में लिखिए और क्लास वर्क का पेज नंबर 59 पे है, वो अच्छे से ध्यान से नीटली आप लिखिए और लर्न भी करिए. ओके, नाउ दूसरा होता है बच्चों कमर्शियल फार्मिंग. इन दिस कमर्शियल फार्मिंग चिल्ड्रन हाई यील्डिंग वैरायटी सीड्स दे यूज. ओके, और यहाँ पर दे वांट टू प्रोड्यूस द कमर्शियल प्रोडक्ट्स, राइट? कमर्शियल क्रॉप्स को ज़्यादा ग्रो करना चाहते हैं, जैसा कि टोबैको, टी, कॉफ़ी, रबर, शुगर केन, बनाना एक्सेट्रा. ओके, एंड दे यूजली दिस कमर्शियल फार्मिंग दे यूज टू डू इन हरियाणा एंड पंजाब. ओके चिल्ड्रेन, बट इन ओडिशा चिल्ड्रेन ओनली सब्सिस्टेंस क्रॉप दैट इज प्लांटेशन इज ऑल्सो टाइप ऑफ कमर्शियल फार्मिंग. ओके, सो हियर ए सिंगल क्रॉप इज ग्रोन ऑन ए लार्जर एरिया. हमारे देश में हम ज़्यादा टी, कॉफ़ी, रबर, शुगर केन, बनाना को हम कमर्शियल क्रॉप्स कहते हैं. ओके चिल्ड्रेन, सो द मेन कैरेक्टरिस्टिक ऑफ दिस टाइप ऑफ फार्मिंग इज़ द यूज़ ऑफ हायर डोजेस ऑफ मॉडर्न इनपुट्स. ओके, मॉडर्न इनपुट्स को इस्तेमाल किया जाए. इनपुट क्या है यहाँ पर? अच्छे क्वालिटी के सीड्स और केमिकल फर्टिलाइजर्स है. ओके, अभी आपको प्लांटेशन में बताया बच्चों, प्लांटेशन में हम क्या कर रहे हैं? कॉफ़ी, टी, रबर, शुगर केन, बनाना को ग्रो कर रहे हैं. बच्चों ब्रिटिशर्स के पीरियड में कमर्शियल क्रॉप में दे यूज टू ग्रो ओपियम, अफीम जैसी चीज़ को ग्रो करते थे, टोबैको जैसा. ओके, दे ऑलवेज गिव इम्पोर्टेंस टू जूट. ओके, यानी जिससे ज़्यादा पैसा कमा सकते, कैश क्रॉप्स को ज़्यादा ध्यान में दिया जाता था. ओके, कैश क्रॉप्स लाइक कॉटन है. ओके, फ्रॉम वेयर दे कैन गेट मोर इनकम. ओके, सो चिल्ड्रेन
पेज नंबर 60 पर क्रॉपिंग सीजन्स है बच्चों, देर आर थ्री क्रॉपिंग सीजन्स, यू ऑल नो वेरी वेल, रबी सीजन, खरीफ सीजन एंड जैद सीजन. व्हाट आर द थ्री क्रॉपिंग सीजन आर देर दैट यू हैव टू राइट, इट इज़ योर होमवर्क. व्हाट आर द थ्री मेन क्रॉपिंग सीजन, रेफर पेज नंबर 60 एंड राइट. ओके, यानी हर एक सीजन में अलग अलग आपको एक एग्रीकल्चरल क्रॉपिंग सीजन होता है दैट यू शुड राइट. ओके, और पेज नंबर 60 पर एक मैप भी है दैट यू शुड डू. मेजर क्रॉप्स, चिल्ड्रन ए वराइटी ऑफ फूड एंड नॉन फूड क्रॉप्स आर ग्रोन इन डिफरेंट पार्ट्स ऑफ द कंट्री डिपेंडिंग अपॉन द वेरिएशन इन सॉइल क्लाइमेट एंड कल्टिवेशन प्रैक्टिस. मेजर क्रॉप्स ग्रोन इन इंडिया आर पैडी, व्हीट, मिलेट्स, पल्सेस, टी, कॉफी, शुगर केन, ऑयल सीड्स, कॉटन एंड जूट. ओके, सो ऑल दिस आर द मेजर क्रॉप्स ग्रोन इन आवर कंट्री. अब आपका यहाँ पर मैं होमवर्क दूंगी, पैडी कौन से हमारे देश में कौन से स्टेट में ज़्यादा ग्रो होता है, वीट ज़्यादा कहाँ ग्रो होता है, मेज़ कहाँ ग्रो होता है, दैट यू शुड डू. ओके, वेयर पैडी ग्रो इन आवर कंट्री, वीट, मेज, मिलेट, पेज नंबर 61 अच्छे से पढ़ना है. और आज आपको मेजर क्रॉप्स का होमवर्क है वो अच्छे से करना है. आर यू ऑल अंडरस्टैंडिंग व्हाट आई एम सेइंग? ओके, सब्सिस्टेंस फार्मिंग पढ़े आप. ओके, सो बच्चों मिलेट्स जवार में क्या आता बच्चों, जवार, बाजरा, रागी आर द इम्पॉर्टेंट मिलेट्स ग्रोन इन इंडिया. ओके, दे आर ऑल्सो कोर्स ग्रेन्स. ओके, यानी कोर्स है बोलते बच्चों, सस्ता है, खराब है, बगर इट हैज़ मोर न्यूट्रिशियस वैल्यू. ओके, रागी इज़ वेरी रिच इन आयरन, कैल्शियम. हम नहीं खाते ना बच्चों, ज़्यादातर ज्वार की रोटी नहीं खाते, बाजरा की रोटी नहीं खाते, बट वी हैव टू ईट इट बिकॉज इट गिव अस मोर न्यूट्रिएंट्स. बट बच्चों इट इज़ रेन फेड क्रॉप, बारिश के मौसम में ही ग्रो होता है एंड यूजुअली इट ग्रो इन महाराष्ट्र. ओके, कर्नाटका, तेलंगाना, आंध्रा एंड मध्य प्रदेश. बाजरा ग्रो वेल ऑन सैंडी सॉइल. ओके, सो पेज नंबर 61 पे ये लिखा हुआ है, उसको अच्छे से पढ़िए. रीडिंग इज मस्ट. ओके, वन वन पैराग्राफ रीड करते जाइए और उसको समझिए. होप यू विल रियलाइज योर रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड लर्न. रीडिंग से ही नॉलेज आती है. ओके, सो यू शुड रीड इट एंड अंडरस्टैंड इट. नाउ चिल्ड्रेन कॉटन, इंडिया इज बिलीव टू बी द ओरिजिनल होम ऑफ कॉटन प्लांट. कॉटन इज बिलीव टू बी द ओरिजिनल होम ऑफ कॉटन प्लांट. ब्रिटिशर्स हमारे पास हमारा कॉटन के लिए आए थे, जानते हो बच्चों. कॉटन इज़ वन ऑफ द मेन रॉ मटेरियल फॉर कॉटन टेक्सटाइल इंडस्ट्री. डू यू नो दैट इंडिया इज़ द थर्ड लार्जेस्ट प्रोड्यूसर ऑफ कॉटन इन द वर्ल्ड. I repeat, India is the third largest producer of cotton in the world. Cotton grow well in drier part with black cotton soil in the Deccan Plateau. Okay, isko kosa soil hona hai? Black soil. It require higher temperature, light rainfall or irrigation. Okay children, 210 frost free days and bright sunshine for its growth. Okay, it usually grow in kharif crop. Okay. And it require 6 to 8 months to mature. Major cotton producing states are Maharashtra, Gujarat, Madhya Pradesh, Karnataka, Telangana, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Punjab, Haryana, and Uttar Pradesh. Now we are discussing about coffee. Children, India produces about 4% of the world's coffee production. India's coffee is known in the world for its good quality. The Arabica variety initially brought from Yemen is produced in our country. This variety in great demand all over the world. Okay, initially iska cultivation hota hai, introduced on the Baba Budan Hills, and even today its cultivation is confined to Nilgiris in Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. Understood children? Kahan par hota hai cultivation of coffee? In India, Karnataka, Kerala and Tamil Nadu. Children, India produces about 4% of the world's coffee production. Indian coffee is known in the world for its good quality.
okay, and the Arabica variety initially brought from Yemen हमारे देश में produce होती है. ओके बच्चों, आज एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट के लिए हमारे पास क्या काम हो रहा है, इम्पॉर्टेंस ऑफ एग्रीकल्चर एंड दैट इज़ द एग्रीकल्चरल डेवलपमेंट. बच्चों यहाँ पर हम ग्रीन रेवोल्यूशन के ज़रिए, जवाहरलाल नेहरू ने ग्रीन रेवोल्यूशन स्टार्ट किया था एंड फ्रॉम दैट टाइम ऑनवर्ड्स वी आर गिविंग प्रायोरिटी टू द स्मॉल फार्मर्स, दैट इज़ लैंड सीलिंग एक्ट वॉज पास्ड. इंडियन गवर्नमेंट ऑल्सो इनिशिएट इम्पॉर्टेंट पॉलिसीज, ओके, एंड दैट वी विल डिस्कस इन अवर नेक्स्ट क्लास. ओके चिल्ड्रेन, यानी एग्रीकल्चरल प्रोडक्टिविटी के लिए, हाई यील्डिंग वैरायटी के लिए ग्रीन रेवोल्यूशन का एक प्रोग्राम लॉन्च किया गया था बाय जवाहरलाल नेहरू. एंड दिस रेवोल्यूशन वाज डिवाइडेड इनटू थ्री फेसेस, फर्स्ट फेस, सेकंड फेस एंड थर्ड फेस, दैट वी विल डिस्कस इन डिटेल इन माय नेक्स्ट क्लास. ओके सो चिल्ड्रेन, योर होमवर्क इज टू रीड द लेसन केयरफुली. Okay, now the next aspect here, nowadays we are using the agricultural infrastructure facilities, यानी modernization, combine harvester के बारे में आप 8th क्लास में पढ़े हो, how we use the combine harvester, यानी threshing, winnowing, सारा काम combine harvester कर लेता है, tractors irrigation का काम करते हैं, है ना बच्चों? So nowadays we have so many modern technological aspects that we are using through the agricultural development program and we are giving facilities to the farmers like Santhas या फिर rural agricultural banks है जो benefits दे रहे हैं farmers को. Okay, जब आप lesson read करेंगे तो आपको समझ में आएगा. Hope you are understanding the concept. Okay children, now the next photo picture is related to the agricultural aspects. यहाँ तक समझ में आया बच्चों? ये टेक्नोलॉजी, nowadays we are using the technology in our country. बच्चों इसमें आपको टेबल 1, टेबल 2, टेबल 3 लाइक दैट गिवन इन द रीडर. ट्राई टू रीड एंड अंडरस्टैंड अबाउट स्मॉल फार्मर किसे कहते हैं, मार्जिनल फार्मर किसे कहते हैं. ओके यानी स्मॉल फार्मर जिसके पास ज़मीन बहुत कम होती है, लाइक 2.625 एकर्स ऑफ लैंड जिसका नहीं होती उसको स्मॉल फार्मर बोलते हैं बच्चों. ओके और जिसके पास मीडियम 10.1 to 25 एकर्स ऑफ ज़मीन होती है उसको हम मीडियम फार्मर बोलते हैं. सेमी मीडियम क्या है, लार्ज कौन है, मोर देन 25 एकर्स ऑफ लैंड रखने वाले को हम क्या कहते हैं, लार्ज. बच्चों आप जानते हैं ये GDP बोलते हो, ग्रॉस डेवलपमेंट प्रोडक्ट, यानी ग्रॉस डेवलपमेंट प्रोडक्ट हमारे इकोनॉमी, हमारे देश के पर कैपिटा इनकम को, हम इकोनॉमी को इससे कितना इनकम मिलता है एग्रीकल्चरल एक्टिविटी से, फार्मिंग इन इंडिया से. बच्चों प्राइमरी सेक्टर, सेकेंडरी सेक्टर और टर्शियरी सेक्टर यानी सर्विस सेक्टर, तीन चीज़ें हैं बच्चों जिससे हमारी इकोनॉमी चलती है, हमारा देश चलता है. प्राइमरी यानी पैसा किससे कमा रहे, थ्रू नेचर, यानी फिशिंग है, माइनिंग है, पोल्ट्री फार्मिंग है, कैटल रेयरिंग है, एग्रीकल्चरल एक्टिविटी है, माइनिंग है, माइनिंग से भी कितना पैसा कमाते, यानी जो कुदरत से चीज़ हम कमाते हैं वो ये है हम प्राइमरी चीज़ बोलते. सेकेंडरी में प्राइमरी नहीं, मशीनरी इस्तेमाल करते, फैक्ट्रीज, इंडस्ट्रीज. ओके ये सारे चीज़ों से हमारे देश को GDP मिलता. ओके ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट, फिर हम इसको GDP इज़ द फाइनल वैल्यू ऑफ गुड्स एंड सर्विसेज प्रोड्यूस इन ए कंट्री इन ए ईयर. ओके बच्चों सो ये सारे चीज़ें हम नेक्स्ट लेसन में पढ़ेंगे. ओके हमारे देश में टेक्नोलॉजी इस्तेमाल हो रही है, USA के बारे में बता रहे. देखो चिल्ड्रेन हाउ दे आर यूजिंग द मॉडर्न टेक्नोलॉजी इन एग्रीकल्चरल फील्ड. यू नो वेरी वेल अबाउट द फार्मिंग इन एवरीवेयर वी आर डूइंग फार्मिंग, राइट. सो हियर ऑल्सो एवरी कंट्री डिपेंड अपॉन द फार्मिंग. Here, agriculture in US, they are using modern technological methods to get more agricultural productivity. Okay, nowadays India is also improving and trying to use the best technology. Okay, children, so ye picture mein aapko ye bata ja raha hai ke how the technology has improved in America. Okay, that is एवरी फील्ड हम एग्रीकल ज़्यादा से ज़्यादा
जीडीपी ज़्यादा से ज़्यादा नेशनल इनकम कमा रहे हैं बाय यूजिंग द टेक्नोलॉजी एंड रिसाइकलिंग द प्रोडक्ट्स. ओके, यू ऑल नो वेरी वेल अबाउट द रिड्यूस रीयूज रिसाइकिल, इवन गार्बेज वी हैव टू रिसाइकिल. ओके, सो चिल्ड्रेन, एग्रीकल्चर इज़ द मेन इकोनॉमिक सोर्स इन अवर कंट्री वेर वी आर गेटिंग जीडीपी. नाउडेज वी आर गेटिंग less GDP from agricultural activity because we have shifted to other sectors of economy. Hope you people have understood the concept, children. Okay, thank you for listening.